السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے ہم اور آپ کچھ عرض و معروض سے پیشتر عشق و محبت کی توانائیوں کو سمیٹ کر آقا انعامدار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار ارواح نافیدہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت و بے کس پناہ میں جھم جھم کر درود پاک کا نذرانہ عقیدت پیش کر لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاتوں و سلام علیکہ یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات گرامی, الحمدللہ جلسے کو شروع ہوئے کافی وقت ہو چکا ہے, لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے بہت سے احباب ابھی بھی پیچھے کھڑے ہیں یا بالکل پیچھے کی کرسیوں پر بیٹھے ہوئے ہیں. میں ان کی بارگاہ میں ادب کے ساتھ التماس اور گزارش کرتا ہوں کہ آپ حضرات جلد سے جلد آگے تشریف لائیں اور لا کر اپنی غلامی کا ثبوت پیش کریں. الحمدللہ آج کے اس عظیم الشان جلسے میں آپ کو دو بہترین تقریریں سماعت کرنی ہیں. میں آپ کے بیچ میں جملہ معترضہ کے طور پر آ گیا. اب جملہ معترضہ کیا ہوتا ہے انشاءاللہ میں کبھی تقریر میں اس کو بعد میں سمجھا دوں گا. خیر یہ سمجھ لیں کہ جملہ معترضہ کے طور پر میں آپ کے درمیان حائل ہو گیا. آئیے اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاتوں و سلام علیکہ یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول. نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. پیارے ربیع الاول تیری جھلک کے صدقے چمکا دیا نصیبہ صبح شب ولادت. آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا. آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا. عالم نے رنگ بدلا صبح شب ولادت. حضرات گرامی میں دیکھ رہا ہوں یہ سٹیج کے سامنے اور سامنے والی کرسیوں پر اکثر تعداد چھوٹے بچوں کی ہے اور بڑی دیر سے یہ شور بھی مچا رہے ہیں. ان کے شور کو دیکھ کر, ان کی کثرت کو دیکھ کر مجھے مدینۃ الرسول کا وہ واقعہ ابھی ذہن میں آ گیا جب آقا کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آمد پر مدینے کے بچوں نے بھی اسی طرح ہجوم لگایا تھا. جب آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے تو لوگ آپ کے انتظار میں اپنی آنکھیں بچھائے ہوئے تھے کہ کب آقا کائنات تشریف لائیں اور کب ہم آپ کے قدموں میں اپنی پلکوں کو بچھا دیں. سراپا انتظار کیے ہوئے ہیں, سراپا انتظار بنے بیٹھے ہیں. اس میں صرف بوڑھے بھی نہیں بلکہ بوڑھے بھی ہیں, عورتیں بھی ہیں, مرد بھی ہیں, بچے بھی ہیں اور بچیاں بھی ہیں. آقا کائنات کے استقبال کے لیے جہاں بڑے نکلا کرتے تھے وہیں پر چھوٹے چھوٹے بچے بھی اس مدینے کی بستی کے مدینے کے باہر نبی کے استقبال کے لیے روزانہ نکلتے تھے. اور جب میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے
तो उन छोटे छोटे बच्चों ने जो मदीने के अंसारियों की औलाद थी, उन्होंने आकाए कायनात की बारगाह में यूं खिराज अकीदत पेश किया था कि तल अल बदरु अलैना मिन सनियातिल वदाई वजब शुक्रु अलैना मा दआ लिल्लाह दाई। हजरते गिरामी वो मदीने के छोटे छोटे बच्चे ही थे जो आगे बढ़कर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद पर खुशियों के नगमात पेश करके अपनी खुशी का इजहार कर रहे थे। और हजरते गिरामी वहीं पर बनू नजार की छोटी छोटी बच्चियां भी अपना ग्रोह बना करके आ गई। अब छोटे छोटे बच्चियों की आदत होती है, जहां पर जलसा लगा, मेला लगा, घर में फंक्शन हुआ, तो पूरे घर के बड़े एक तरफ, नौजवान एक तरफ, बच्चे एक तरफ, तो बच्चियां भी जो है अपना ग्रुप बना करके बस अपनी मस्ती में मगन रहती है। तो बनू नजार की जो छोटी छोटी बच्चियां थी, वो छोटी छोटी बच्चियां भी अपना ग्रोह बनाकर वो सरकार के इस्तकबाल के लिए मदीने के बाहर निकल आई। और जब मेरे आका सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो कहने लगी, सरकार के चारों तरफ उन्होंने घेरा बना लिया, चारों तरफ से उन्होंने सरकार को घेर लिया, मुस्कुरा रही हैं, हंस रही हैं, खुशी का इजहार कर रही हैं और कहती हैं, नहनु जिवारु बनी नजारिन या हब्बदा मुहम्मदुम मिन जारिन। ऐ रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम बनू नजार की छोटी छोटी बच्चियां हैं। कहती हैं, ऐ मोमिनों के दिलों की धड़कन, ऐ आकाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम छोटी छोटी बच्चियां बनू नजार के कबीले से ताल्लुक रखती हैं। आकाए कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुस्तफा जाने रहमत आपका आना मुबारक हो, हमें आप जैसा बाबरकत पड़ोसी मिल गया है। वो छोटी छोटी बच्चियां मेरे आका की बारगाह में जब खिराज अकीदत पेश कर रही थी, तो मेरे आका जो सारी कायनात के लिए रहमत बनकर आए थे, मेरे आका अपने बच्चों से कैसे मोहब्बत फरमाते थे, मेरे आका ने उन छोटे छोटे बच्चों की, छोटे छोटे बच्चियों की मोहब्बत देखी, उनके तराने सुने, उनकी खुशियों के करने का इजहार का तरीका देखा, तो मेरे आका सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों को अपने और करीब कर लिया। मेरे आका उनसे प्यार फरमाने लगे, उनसे मोहब्बत का इजहार करने लगे। मेरे आका ने छोटे छोटे बच्चों को जमा कर लिया, बनू नजार की बच्चियों को अपने गिर्द जमा कर लिया और पूछने लगे, अतुहिब्बुनी अतुहिब्बुनी, ऐ बच्चों क्या तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, ऐ बनू नजार की बच्चियों क्या तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, क्या तुम मेरी मोहब्बत में ये तराने गा रहे हो। सुभान अल्लाह, मेरे आका ने छोटे छोटे बच्चों से जब पूछा तो बच्चियां कहती हैं, या रसूल अल्लाह नुहिब्बुका, हम आपसे मोहब्बत करते हैं, हम आपसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं, इसीलिए आपकी मोहब्बत में आपके इस्तकबाल के लिए अपने घरों से यहाँ आए हैं और आपकी बारगाह में मोहब्बत के खिराज पेश करने के लिए हम ये तराने पेश कर रहे हैं। अब बच्चियों ने जो है अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया, मेरे आका की रहमत जोश में आई, मेरे आका की अताओं का अंदाज देखें ना, मेरे आका फरमाते हैं, वल्लाहि अना उहिब्बुकुम, वल्लाहि अना उहिब्बुकुम, वल्लाहि अना उहिब्बुकुम। मेरे आका ने तीन मर्तबा ये जुमला इरशाद फरमाया। जब बच्चियों ने कहा, हाँ या रसूल अल्लाह, हम आपसे मोहब्बत करते हैं, तो मेरे आका ने फरमाया, खुदा की कसम, ऐ बच्चों मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ, खुदा की कसम मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ, खुदा की कसम मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ। हजराते गिरामी, अगर आज यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे मेरे नबी की मोहब्बत में अगर जमा हुए हैं, तो हमारा अमल तो इस काबिल नहीं है, हम गुनाहगार हैं, सियाकार हैं, बदकार हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में ये जो छोटे छोटे कमसिन बच्चे हाजिर हुए हैं, अल्लाह इनके सदके में हमारी भी नजात फरमा कर हमें भी आकाए कायनात की अताओं का बेशुमार हिस्सा अता फरमाए। हज़राते गिरामी, और हमें उम्मीद है कि हम जब जब नबी की याद के लिए हाजिर होते हैं, तो अल्लाह की बारगाह में हमारा हाजिर होना मकबूल और मंजूर हो जाता है। हज़राते गिरामी, आज का ये जश्न मिलादुल नबी का अजीमुशान जलसा जिसमें हम और आप शिरकत कर रहे हैं, देखें कैसी बहारें हैं, कैसी रौनकें हैं। बजमा तो बिल्कुल थोड़ा सा है, लेकिन बहारें देखे फिर भी जो है एक अजीम बजमे से, एक बड़े तादाद से जो है
कहीं ज्यादा रौनक इस छोटे से मजमे पर दिखाई दे रही है। सबके चेहरों पर रौनकें बिखरी हुई है, सबकी जबानों पर नबी के तराने हैं, दिलों में इश्क नबी की लौ जली हुई है और सब यहाँ पर हाजिर होकर अपने अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। और तकरीबन पिछले 10 दिनों से जहाँ जहाँ नबी की महफिल सजती है वहाँ वहाँ नबी के दीवाने हाजिर होकर अपने प्यारे नबी की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करते हैं। छोटे बड़े बूढ़े जवान कमजोर लागर सब अपनी जिंदगी का मताया हयात यूं खिराज अकीदत के तौर पर पेश करते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर अल्लाह ने आपके सदके में जिंदगी अता फरमाई है तो हमारी जिंदगी के लिए सबसे बड़ी कामयाबी यही है कि आपकी गुलामी में हमारी जिंदगी बसर हो जाए। और हजरत बेगम वारसी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने बड़ी प्यारी बात कही थी, ऐसे आशिकाने मुस्तफा के लिए, इन नबी के दीवानों के लिए, इन नबी के आशिकों के लिए कि अदम से लाई है हस्ती में आरजूए रसूल, अदम से लाई है हस्ती में आरजूए रसूल, कहां कहां लिए फिरती है जुस्तजुए रसूल, कहां कहां लिए फिरती है जुस्तजुए रसूल। सारंगपुर में जलसा है, आशिकाने मुस्तफा सारंगपुर जा रहे हैं, डिशपल्ली में जलसा है, डिशपल्ली हाजिर हो रहे हैं, किला रोड पर नबी की महफिल सजी है, किला रोड हाजिर हो रहे हैं, फुलांग में जलसा हो रहा है, आशिकाने मुस्तफा कशा कशा चले जा रहे हैं, और अहमदपुरा कॉलोनी में आज नबी की महफिल सजी है। तो ये नबी के आशिक आज नबी की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करने के लिए यहाँ भी हाजिर हुआ है। और हजरात गिरामी, हमारी बस यही तमन्ना है कि हमारी जिंदगी का एक एक लम्हा, एक एक लम्हा, एक एक सांस याद नबी में, जिक्र नबी में बसर हो जाए तो हमारी जिंदगी जो है कामयाब हो जाए। तो हजरात गिरामी, ये बहारें हैं माहे रबीउल नूर की, ये रौनकें हैं प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के महीने की आमद की, के जैसे ही नबी के मिलादत के महीने की आमद हुई आशिकाने मुस्तफा में एक अजीब तरह की हलचल मचने लगी। वैसे तो आशिकाने मुस्तफा बिलउमूम साल के 12 महीने नबी के जिक्र करते हैं, लेकिन जब माह रबीउन्नूर की आमद होती है बिलखुसूस इस महीने में नबी की बारगाह में उनकी मोहब्बतों के खिराज पेश करने का अंदाज दोबाला हो जाता है। इसी को शायर कहता है कि निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। लोग कहते हैं क्या नबी के मिलाद का जलसा लोगों ने मनाया था, क्या सहाबा ने मनाया था, सहाबा ने कभी जश्न मिलादुन नबी मुनक्किद किया था, क्या कुरान में कहीं पे इसका जिक्र मौजूद है, कहीं पर हदीस में इसका जिक्र मौजूद है। मैं कहता हूं पहले पढ़ो फिर बाद में सवाल करना, पहले पढ़ो बाद में सवाल करना। अगर जहालत लेकर के सवाल करोगे तो तुम्हारा सवाल करना हिमाकत के सिवा कुछ नहीं है। आओ तुम्हें अहादीसे करीमा का मुताला कराओ, बुखारी शरीफ की हदीस है, आकाए कायनात के सहाबा का मामूल किया था। तुम कहते हो नबी के जिक्र की महफिलें उन्होंने सजाई थी, अरे मैं कहता हूँ नबी के सहाबा के इश्क का आलम यह था कि वो जब भी कहीं बैठते थे तो नबी के जिक्र करते थे, जब कहीं मुलाकात होती थी एक दूसरे से तो नबी के अजमतों के तराने गुनगुनाते थे, कहीं पर हाजिर होते थे तो अल्लाह के नबी के अजमतों के चर्चे करने लगते हैं। आप अहदीसे करीमा उठा करके देखें, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की तारीख का मुताला करें। बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, हजरत अता इब्ने यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत मिलती है कि आप एक सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला इब्ने अम्र बिन आस से मुलाकात की, मुलाकात होने के बाद ताबईये रसूल हजरत अता इब्ने यसार ने सहाबी रसूल से फरमाया, अखबिरनी अन सिफते रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस मुझे नबी की सिफात की खबर दो, मुझे नबी की सिफात के बारे में कुछ बतलाओ, आज मुझे नबी की कुछ सिफात मेरे सामने बयान करो, मैं तुम्हारे मुंह से नबी की सिफात सुनना चाहता हूँ, नबी की खूबियां मैं तुम्हारी जबान से सुनना चाहता हूँ। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अम्र बिन आस तौरात के बहुत बड़े आलिम थे, तौरात को जानने वाले
वाले थे, उन्होंने तौरात में नबी की सिफात पढ़ी थी, नबी की शान पढ़ी थी, तो इसीलिए हजरत अता इब्न यसार ने उस सहाबी रसूल से फरमाया कि अखबिरनी अन सिफत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसा नहीं है कि उन्होंने इससे पहले नबी की सिफात के बारे में नहीं सुना था, पहले भी सुना था, लेकिन जब भी ऐसे कोई सहाबी मिलते कि जो है अगर उनके बारे में मालूम होता ये नबी की सिफात का जिक्र करते हैं, तो सहाबा उनसे इल्तिजाए करते कि हमें भी नबी का जिक्र सुना दो, हमें भी नबी की अजमतों के गुण गाकर जो है हमें भी अजमतों के तराने हमें भी सुना दो। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अम्र बिन आस, अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा ने फरमाया कि सुनो, तौरात के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने अपने प्यारे हबीब की बहुत सी खूबियां बयान फरमाई है, और बहुत सी खूबियां वो है जिन खूबियों को अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान हकीम के अंदर भी इरशाद फरमाया है, इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नदीरा व हिरजन للأميين। اے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو ساری کائنات میں شاہد حاضر ناظر اور موجود بنا کر کے بھیجا ہے اور اے پیارے نبی ہم نے تمہیں گواروں کے لیے ان پڑھ لوگوں کے لیے ہم نے تمہیں بے پڑھے لوگوں کے لیے پناہ گاہ بنا کر کے بھیجا ہے اور اے میرے نبی انی سمیتک المتوکل اے پیارے نبی میں نے تمہارا نام متوکل رکھا ہے انت عبدی و رسولی اے محمد مصطفیٰ تم میرے بندے ہو اور تم میرے رسول ہو سبحان اللہ کیا شان ہے اللہ فرماتا ہے اے میرے رسول اے محمد مصطفیٰ تم میرے بندے ہو تم میرے رسول ہو اللہ اپنے پیارے حبیب کے بندے ہونے کی نسبت اپنی جانب فرما رہا ہے کہ اے محمد مصطفیٰ تم میرے بندے ہو تم میرے رسول ہو اس طرح حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص نے کئی صفات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تورات کے اندر جو بیان کی گئی ہے آپ نے حضرت عطا ابن یسار کو بیان فرمائی اس میں یہ بھی ہے اے پیارے حبیب ہم نے تمہیں ان پڑھ لوگوں کے لیے پناہ گاہ بنا کر کے بھیجا ہے ہم نے تمہیں رحم دل بنایا ہے ہم نے تمہیں نرم خو بنایا ہے ہم نے تمہیں درست خو نہیں بنایا ہم نے تمہیں اخلاق حسنہ عطا کیے ہیں اور اے پیارے حبیب تمہیں اللہ تبارک و تعالی اس وقت تک اپنے پاس نہیں بلائے گا جب تک کہ لوگ تمہارے دین کا کلمہ پڑھ کر دین کا علم بلند نہ کر دے اور اے پیارے حبیب ہم نے تمہیں ساری کائنات میں رحمت اور رب کا فضل بنا کر کے مبعوث فرمایا ہے سبحان اللہ نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت جشن عید میلاد النبی علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو الحسن الرضوی صاحب قبلہ درود پاک پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو حضرات گرامی دیکھا آپ نے صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے جب حضرت عطا ابن یسار نے نبی کی صفات کے بارے میں پوچھا تو آپ نے وہ تمام صفات جو تورات میں بیان کی گئی تھی آپ نے بیان فرما دیا اور آئیں تھوڑا سا یہاں ستہ کا مطالعہ کریں آخری حدیث بیان کر کے میں آپ سے رخصت ہو جاؤں گا نسائی شریف کی حدیث پاک ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنے حجرے سے مسجد نبوی میں باہر تشریف لائے باہر جب تشریف لائے تو مسجد نبوی میں صحابہ کرام حلقہ بنا کر بیٹھے ہوئے تھے اور آپس میں کچھ گفتگو کر رہے تھے تو حضرت امیر معاویہ فرماتے ہیں خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی حلقۃ یعنی اصحابہ فقال ما اجلسکم قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلسنا نحمد اللہ ندعو اللہ ونحمده على ما هدانا لدینه ومن علینا بکا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ حضرت امیر معاویہ فرماتے ہیں کہ سرکار اپنے صحابہ کرام کے حلقے کے پاس تشریف لائے تو صحابہ سے پوچھا اے میرے صحابہ یہاں پر حلقہ بنا کر کیوں بیٹھے ہو یہاں بیٹھ کر کیا کر رہے ہو تمہارے اس حلقے کے بنانے کا مقصد کیا ہے تم یہاں پر کس وجہ سے بیٹھے ہو جب سرکار نے صحابہ سے سوال فرمایا صحابہ سے سوال کیا
तो सहाबा किराम अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम यहाँ पर इसलिए बैठे हैं, हम यहाँ पर बैठकर अल्लाह को पुकार रहे हैं, अल्लाह को पुकार रहे हैं और हम उसका शुक्र अदा कर रहे हैं, उसकी हम्द बयान कर रहे हैं कि उसने हमें दीन इस्लाम की हिदायत अता फरमाई और आपको हमारे दरमियान मबऊस फरमाकर हम पर एहसान अजीम फरमाया। सुभान अल्लाह। सहाबा अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं इस बात पर कि उसने आपको हमारे दरमियान मबऊस फरमाकर हम पर एहसान अजीम फरमाया है। जब मेरे सरकार ने सहाबा की ये गुफ्तगु सहाबा के जवाब सुना तो मेरे सरकार अलैहि सलातु व सलाम ने सहाबा किराम से पूछा, अल्लाही मा अजलसकुम इल्ला ज़ालिक, क्या तुम कसम खाकर कह सकते हो, क्या तुम इस बात पर कसम दे सकते हो कि तुम्हारे बैठने का मकसद यही है, इसके अलावा कोई और मकसद नहीं है। जब सहाबा से सरकार ने कसम तलब फरमाई तो सहाबा किराम अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाही मा अजलसना इल्ला, या रसूल अल्लाह, हम कसम खाकर कहते हैं खुदाए जुल जलाल, खुदाए रब्बे जुल जलाल की कसम, हमारे बैठने का मकसद यही है कि हम आपकी आमद पर, आपकी बेअसत पर रब का शुक्र अदा करने के लिए, अल्लाह तबारक व तआला की हम्द बयान करने के लिए ये महफिल सजाई है, हमने ये हलका बनाया है। जब सहाबा किराम ने कसम दे दी तो सहाबा किराम से मेरे आका सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमा इन्नी लम अस्तहलिफकुम तुहमतन लकुम, ऐ मेरे सहाबा सुनो, मैं तुमसे कसम ली है तो कसम लेने का मकसद ये नहीं है कि मुझे तुम्हारे बात पर भरोसा नहीं था, मैंने तुम पर कोई तुहमत की वजह से कसम नहीं ली है, बल्कि मैंने तुमसे कसम इस वजह से ली है कि अतानी जिब्रील वकाल या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह युबाही बिकुमुल मलाइका, कि मेरे पास अभी थोड़ी देर पहले जिब्रील अमीन आए और उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, आप अपने अस्हाब की तरफ तशरीफ ले जाएं, आप जो मस्जिद नबूवी में झांक कर देखें कि अल्लाह आपके सहाबा पर अपने फरिश्तों के दरमियान फख्र फरमा रहा है। सुभान अल्लाह। तो इसी वजह से मैंने तुमसे यह कसम ली है। तो सहाबा किराम किस वजह से मस्जिद नबूवी में बैठे हुए थे, उनके बैठने का मकसद क्या था, खुद सहाबा किराम ने बयान फरमा दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम उन्हीं सहाबा की, उन्हीं नुजूम हिदायत की इत्तेबा और पैरवी करते हुए हम और आप आज यहाँ पर इस जलसे में शिरकत की सआदत हासिल कर रहे हैं और नबी के नाद के नगमे गुनगुना रहे हैं और अपनी मोहब्बतों के अकीदतों के खिराज पेश कर रहे हैं, और ये हमारी और आपकी खुशनसीबी है। हजरत इमाम मुल्ला अली कारी अल मौरिदुर रबी के अंदर तहरीर फरमाते हैं, मा ज़ाला अहलुल इस्लाम यहतफिलूना बे मौलिद शहर नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमेशा से अहले इस्लाम अहले ईमान नबी के आमद के महीने में महफिलें सजाते हैं और महफिलें सजाकर अपने ईमान और अपने अकीदे के जो है अपने ईमान, अपने मोहब्बत, अपने इश्क का सबूत पेश करते हैं। तो हजरत इमाम मुल्ला अली कारी ने बयान फरमा दिया कि जो अहले इस्लाम हैं, अहले ईमान हैं, उनकी आदत है नबी के नाम की महफिलें सजाना, अब जो अहले इस्लाम से नहीं है, अहले ईमान नहीं है, तो वो तो खुद ब खुद खारिज हो गया। और मेरे नबी की शान ये है कि महीना रबीउल अव्वल का हो या कोई और महीना हो, हर वक्त हर लम्हा हर पल मेरे नबी के अजमतों के तराने चार दांगे आलम में गूंज रहे हैं। सैयदना सरकार आला हजरत इमाम इश्क मोहब्बत इमाम सैयदना सरकार आला हजरत फरमाते हैं कि फर्श पे ताजा छेड़छाड़, अर्श पे ताजा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूमधाम, अर्श पे ताजा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूमधाम, कान जिधर लगाइए तेरी ही दास्तान है, तेरी ही दास्तान है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, मालिक मौला परवरदिगार आलम हम सबको उसके प्यारे हबीब की मोहब्बत में जीने मरने की तौफीक अता फरमाए और हम सबके ईमान अकीदे की हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।